नाम करिश्मा गौतम। आज मैं मूला एवलॉन्च के शूटिंग सेट पे हूँ। यहाँ पे मेरी एडवर्टाइजमेंट की शूटिंग थी, जो कि फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस करा कि शूटिंग कैसी होती है। तो मैं इस कंपनी से ऑडिशन से जुड़ी, क्योंकि पहले स्कूल में ऑडिशंस हुए थे, फिर उसके बाद सेमीफाइनल थे, ग्रैंड फिनाल में विनर थी, फर्स्ट प्राइज़ था। तो इसलिए मुझे ये प्राइज़ मिला कि मुझे शूटिंग करनी है। और शूटिंग आज हमारी कंप्लीट हुई है। थोड़ी नर्वस थी, बट सीन ओके हुआ और डायरेक्टर सर ने भी सपोर्ट करा। और आगे भी मैं इस कंपनी के साथ जुड़े रहना चाहती हूँ, और ये भी चाहती हूँ कि मैं और इसी कंपनी में अपना करियर बनाऊँ, इसी फील्ड में।